रामू एक गरीब किसान था जो रोज मेहनत से खेत में काम करता था। एक दिन उसे खेत में एक घायल तोता मिला। रामू उसे घर ले गया, उसकी देखभाल की। तोता ठीक होने के बाद भी रामू के साथ रहने लगा। एक दिन तोता रामू को जंगल में एक पेड़ के पास ले गया, जहां जमीन में छिपा एक खजाना था। रामू को वो खजाना मिल गया और उसकी जिंदगी बदल गई। लेकिन उसने अपनी सादगी और दयालुता नहीं छोड़ी। वो तोते को अपने बेटे की तरह मानता रहा। शिक्षा, दया हमेशा लौट कर आती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया? जल्दी करो।